है देखो जी साडा लगी बहुत नेक है शरीफ और है घर च कोई नेक होए ना है बहुत नेक ने 5 टाइम नमाज़ा पढ़ते नहीं देखो जो भी नमाज पढ़े ना तो इतने जान वास्ते आके टह जाता वे और कितना सुकून मिलता है इनू अपनी आहरत याद करके बहुत ही नेक। हाँ जी मेल च देखो कि आराम नाल बह जाते हर नमाज टाइम है तो जान मत पिछे होंगे आपे आके ना इतने लेट जाता नमाज नहीं पढ़ता मेरे ख्याल च हूँ जोहर पढ़ता पे जी लकी शाबाश इंज ही रहना पुत्तर